ये है कौन अलग से अलग जानवर देश के किस देश में सबसे रेयर प्रसिद्ध हैं, जानवर। आपको सबसे दिखाएंगे। पहले अपने वीडियो देश चलिए भारत की चलाइए, बात ज़ूम करें कर तो यहाँ लेना, अभी आप सबसे रेयर देखिए। जानवर है चीता, जिन्हें 2022 में अफ्रीका से लाया गया था और इनकी पॉपुलेशन भारत में सिर्फ 24 ही है। सिर्फ ये वही 24 यहाँ ही का है अपने सबसे देश रेयर में। पक्षी है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, जो बस 120 बचे हैं। नेक्स्ट पड़ोसी देश पाकिस्तान का सबसे रेयर जानवर है हिमालयन ब्राउन बेयर, जो 150 से 200 ही बचे हैं। उसके बाद आपके फेवरेट देश रशिया का सबसे रेयर जानवर है स्नो लेपर्ड, जिनकी पॉपुलेशन सिर्फ 80 है। नेक्स्ट कोरोना के पिताजी चाइना का सबसे रेयरेस्ट जानवर है ये साओला नाम का जानवर, जिसकी आबादी 700 से भी कम है लाइक और करें। वहाँ दूसरे